दोस्तों जब मैंने 12 कंप्लीट कर लिया उसके बाद मैंने आईटीआई किया। आईटीआई करने के बाद दोस्तों मैं गया एक जॉब का इंटरव्यू देने के लिए जमशेदपुर टाटा मोटर्स, क्योंकि मैं झारखंड से बिलोंग करता हूं। तो मैं गया होता 3 दोस्तों के साथ। अब तीनों का वहां पर सिलेक्शन हो गया, बट दोस्तों मेरा नहीं हुआ। तब मुझे ऐसा लगा ना, भाई मेरे ही साथ भगवान इतना बुरा क्यों करता है। उसके बाद दोस्तों मैं वहां से निराश होकर के घर आ गया। घर आकर के मैं इतना फ्री हो गया कि मैं सोचा कुछ करना है। उसके बाद दोस्तों मैंने एक YouTube चैनल ओपन किया। YouTube पे मैंने 2 से 3 साल तक रेगुलर वीडियोस अपलोड किए और आज के डेट पे आप देख सकते हो मैंने YouTube से नाम भी कमाया, फेम भी कमाया, पैसा भी कमाया और आज के डेट पे 4 मिलियन से भी ज्यादा मेरे सब्सक्राइबर्स हैं। तो दोस्तों उससे ये साबित हुआ कि भगवान जो भी करते हैं अच्छे के लिए करते हैं। अभी जैसे हमारे लाइफ पे कुछ चल रहा है तो हमें ऐसा लगता है ना कि बहुत बुरा हो रहा है हमारे साथ, बट आगे चल करके ये बात पता चलता है कि बुरा भी इसीलिए हो रहा था क्योंकि आपको कुछ उससे भी अच्छा होना था। तो जो भी होता है अच्छे के लिए होता है।